मौसुमी वायु को नहीं आसला एक बड़ खबर। एथर विलंब हेबो मौसुमी। तेबे मौसुमी काहेकि विलंब हेबो एवं एहार कारण कोन अछि ओ मौसुमी पुणी केबेठु आरंभ हेबो जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। चैनल सह जोड़ी रहिबा पई चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा घंटी चिन्ह को दबाइ दियंतु। केरल रे दक्षिण पश्चिम मौसुमी प्रवाह विलंबित होई पारे कारण आईएमडी प्रबल वर्षा सतर्कता मध्य राज्य को येलो अलर्ट रे रखिछि। पानी पागर परिवर्तन दृष्टि आकर्षण करिछि कारण केरल उपरे दक्षिण पश्चिम मौसुमी आरंभ हेबा परंपरागत भावे भारतर गुरुत्वपूर्ण 4 मासर वर्षा ऋतु आनुष्ठानिक आरंभ को सूचाउछि। तेबे राज्य रे लगाण वर्षा पई प्रस्तुति जारी रखिथिबा बेले आईएमडी पक्षरु मिलिथिबा सूचना अनुसार मौसुमी आगमन पूर्व आकलन ठारू सामान्य विलंब होई पारे। तेबे गत किछि दिन धरि दक्षिण पश्चिम मौसुमीर आगमन अंडमान सागर ओ आखपाख अंचल रे सीमित रहिथिबारु एहा केरल आडको द्रुत गति आगमन करि पारु नाही। सेहिपरि पाणीपाग अधिकारी माने गत 4 ରୁ 5 दिन मध्यरे सेमानक दैनंदिन पूर्वानुमान रे केरलर एक निश्चिंत आरंभ तारीख विषय रे उल्लेख करबा एडाई जाइछन्ती। तबे मे 21 रे आईएमडी द्वारा जारी करा जायथिबा साप्ताहिक पाणीपाग पूर्वानुमान अनुसार दक्षिण पश्चिम मौसुमी मे 28 ରୁ जून 3 मध्यरे केरल छुइबे बोली आशा करा जाउछि। सेहिपरि पूर्व आकलन तुलन रे यह सामान्य विलंब होइथिले मध्य पाणीपाग विज्ञानी माने कहिसंती जे संशोधित समय सीमा जून 1 रे स्वाभाविक आरंभ तारीख निकट रे रहिछि। तबे रविवार दिन आईएमडी कहिछि जे दक्षिण पश्चिम मौसुमी आगामी 2 ରୁ 3 दिन मध्यरे दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण पूर्व अरब सागर कामरीन अंचल एवं बंगोपसागर रे किछि अंश रे आगक बढ़िबा पई सत्य अनुकूल रहिछि। तबे पाणीपाग विभाग यह द्वारा मध्य सुनिश्चित करिछि जे अंडमान सागर एवं निकटवर्ती सामुद्रिक अंचल रे मौसुमी धीरे धीरे अग्रगति करुछि। एहा पूर्वरु मे 15 आईएमडी पूर्वानुमान करथिले जे दक्षिण पश्चिम मौसुमी केरल रु स्वाभाविक समय पूर्वरु पहुंचिबो। सेही समय रे मौसुमी मे 26 रे केरल रे प्रवेश करि पारे बोली विभाग पक्षरु सूचना दिया जायछि। भारत रे अनेक अंचल रे कृषि जल भंडार एवं ग्रीष्मकालीन तापमात्रा ह्रास पई प्रारंभिक मौसुमी अनेक समय रे सकारात्मक प्रभाव पकाई थाए। सेपरि केरल उपर दक्षिण पश्चिम मौसुमी आगमन देश में जलवायु और अर्थनीति गुरुत्वपूर्ण कारण यह सरकारी भाव सेप्टेम्बर पर्यंत जारी रही वर्षा ऋतु आरंभ संकेत देता है। तेज जून ରୁ सेप्टेम्बर मास मध्य भारत वार्षिक 60% रु अधिक वर्षा होता है जहाँफल कृषि पानीय जल उपलब्धता जल विद्युत उत्पादन और ग्रामांचल जीविका यह एक गुरुत्वपूर्ण पाणीपाग व्यवस्था होता है। चलित वर्ष दक्षिण पश्चिम मौसुमी गत मे 16 तारिख में निकोबर द्वीपपुंज और अंडमान सागर अनेक अंचल पूर्व अपेक्षा अधिक बेगर गति करथिला। आईएमडी पक्षरु कह जायछि जे मे 23 तारिख में एही बात्या दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व अरब सागर कामरीन अंचल और बंगोपसागर बृहत अंचल में व्यापीथिला। तेबे एही अग्रगति सत्य केरल उपर एक निश्चिंत प्रवाह पई वायुमंडलीय अवस्था एपर्यंत संपूर्ण भाव में सठिक हुई नहीं। पाणीपाग विशेषज्ञ माने स्पष्ट करिसेंती जे मौसुमी 26 मे रु न आसिले मध्य संशोधित पूर्वानुमान अवधि मध्य जदि यह राज्य में पहुंचे तेबे यह पारंपरिक जून 1 आरंभर तारीख ठारू आगरे रहिबो। पाणीपाग विशेषज्ञ मध्य गुरुत्वारोप करिसेंती जे संपूर्ण मौसुमी ऋतु रे वर्षार सामग्रिक गुणवत्ता तीव्रता किंबा बंटन को सठिक आरंभ तारीख निश्चिंत करे नहीं। सेपटे केरल रे मे 28 तारिख पर्यंत येलो अलर्ट जारी करा जायछि कारण अनेक जिल्ला रे प्रबल वर्षा हेबार पूर्वानुमान करा जायछि। एक येलो चेतावनी साधारणतः कर्तृपक्ष एवं बासिंदा मानक सतर्क रहिबाको एवं अत्यंत भयंकर विपद को सूचित न करी प्रतिकूल पाग पई प्रस्तुत रहिबाको परामर्श देथाय। सेबरी स्थानीय प्रशासन विशेष करी प्रबल वर्षा समय जलबंदी भूस्खलन एवं बन्या पई संवेदनशील अंचल रे वर्षा कार्यकलाप उपरे तीक्ष्ण नजर रखिछि। चलित वर्षर मौसुमी ऋतु को केवल कृषि क्षेत्र रे एक एहार गुरुत्व कारणरू नुहे बरं समांतर प्रशांत महासागर एल निना सक्रियता सहित जड़ित जलवायु परिवर्तन प्रभाव जोगु मध्य तीक्ष्ण नजर रखा जायछि। तबे जलवायु विशेषज्ञ माने विश्वास करନ୍ତି जे एल निना सह जड़ित समुद्र तापमात्रा एवं वायुमंडल रे परिवर्तन आगामी मास गुड़िक समग्र भारत में वर्षा बंटन मौसुमी प्रबलता एवं पाणीपाग परिवर्तन उपरे प्रभाव पकाई पारे। आईएमडी मे मासरे शेष सप्ताह रे यार द्वितीय पर्याय दीर्घकालीन मौसुमी पूर्वानुमान जारी करिवो। यह द्वारा 2026 मौसुमी ऋतु रे वृष्टिपात आकलन एवं आंचलिक बंटन ढांचा एवं दक्षिण पश्चिम मौसुमी भारत में खाद्य उत्पादन अर्थनैतिक अभिवृद्धि एवं ग्रामीण अर्थनीति सहित गभीर भाव जड़ित थिबारु कृषक नीति निर्माता एवं समग्र देश रे व्यवसायी माने एही अपडेट पूर्वानुमान को अपेक्षा करिसेंती। तेबे अरब सागर एवं बंगोपसागर उपरे पाणीपाग व्यवस्था रे परिवर्तन जारी रहिबाको आगामी दिन रे केरल रे वृष्टिपात वृद्धि पाइबो।